ट्रॉफी 2025 से पहले पाकिस्तान के तमाम स्टेडियम को अपग्रेड करने के हवाले से तमाम क्रिकेट शौकीन के लिए खुशखबरी सामने आ गई। तो पाकिस्तान चैंपियन ट्रॉफी किन 3 क्रिकेट स्टेडियम में करवा रहा है, देखते हैं इस वीडियो में। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान के 3 स्टेडियम में होंगे, जिसमें लाहौर का कजाफी स्टेडियम, कराची के नेशनल स्टेडियम और पिंडी क्रिकेट स्टेडियम को रखा गया। जिस हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तमाम स्टेडियम को अपग्रेड करने के लिए एक खतीर बजट पेश कर रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जो इन तीनों स्टेडियम पर टोटल रकम खर्च कर रहा है, इसमें 12 अरब 80 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। कजाफी स्टेडियम लाहौर की तमीरी काम के लिए 7 अरब 80 करोड़ रुपए हो लागत आएगी, जबकि नेशनल स्टेडियम कराची पर 3 अरब 50 करोड़, जबकि रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम पर 1.5 अरब से ज़ायद खर्च आएगा, जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपनी जेब से अदा करेगा। इस हवाले से आईसीसी का डेलीगेशन भी पाकिस्तान के तीनों स्टेडियम को विजिट करने आया, जो कि इसकी हतमी रिपोर्ट आईसीसी को पेश करेगा। लेकिन आईसीसी के डेलीगेशन के मुताबिक पाकिस्तान को तमाम स्टेडियम को काम मुकम्मल करने के लिए 1 जनवरी की डेडलाइन दे दी गई है कि 1 जनवरी से पहले पाकिस्तान तमाम तर स्टेडियम का काम मुकम्मल करे और 1 जनवरी के बाद आईसीसी अपने सेटअप करने के लिए पाकिस्तान में अपनी टीमें भेजेगा, जिसको मुकम्मल तौर पर आईसीसी की अहमियत हासिल होगी। क्योंकि किसी भी मुल्क में जब आईसीसी का मेगा इवेंट होता है तो उसकी तमाम तर फैसिलिटीज़ और तमाम तर टीमें 1 माह पहले आईसीसी के मुताबिक वहां पर चली जाती हैं और स्टेडियम के मुआयने के बाद अपने सेटअप को मुकम्मल करती हैं, जिसके बाद 1 माह बाद आईसीसी का मेगा इवेंट स्टार्ट होता है। इस हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पर यह लाजम होगा कि आईसीसी के रूल्स के मुताबिक चैंपियन ट्रॉफी से 1 माह पहले अपने तमाम स्टेडियम पर तमीराती काम को मुकम्मल करेगा। लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक ये हदफ 31 दिसंबर तक पाकिस्तान चैंपियन ट्रॉफी से पहले 2.5 माह पहले इन तमाम काम को मुकम्मल करेगा और इन तमाम पर कंट्रोल भी करेगा। जिस हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जिन भी कंपनियों को चैंपियन कप के लिए पाकिस्तान स्टेडियम को अपग्रेड करने के लिए टेंडर दिए हैं, उन कंपनी पर लाजम है कि 31 दिसंबर से पहले तमाम तर स्टेडियम को काम मुकम्मल किया जाएगा। इसमें कराची का नेशनल स्टेडियम, लाहौर का कजाफी स्टेडियम और पिंडी क्रिकेट स्टेडियम को रखा गया है, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बड़ा पुरुद है कि पाकिस्तान टीम अपने होम ग्राउंड पर चैंपियन कप खेलेगी। आपको पता चले कि आईसीसी की मेगा इवेंट के मेज़बानी का मौका पाकिस्तान को पिछले 27 साल बाद मिला है, क्योंकि 1996 में पाकिस्तान ने ओडीआई में फॉर्मेट में होने वाले मेगा इवेंट की मेज़बानी का मौका मिला था। लेकिन उसके बाद पाकिस्तान को किसी भी तरह की आईसीसी के मेगा इवेंट की मेज़बानी का मौका नहीं मिला, जिसके बाद 27 साल बाद पाकिस्तान को मेगा इवेंट की मेज़बानी का मौका मिला, जिसको पीसीबी मोहसिन नकवी पूरी तरह तैयारी के साथ आगे लेकर चलना चाहते हैं। जिस हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने तमाम तर स्टेडियम को अपग्रेड करने के लिए 31 दिसंबर तक की डेडलाइन दी है, जो कि पाकिस्तान क्रिकेट स्टेडियम में मुकम्मल तेज़ी के साथ काम जारी है, जिसको मुकम्मल करने के लिए हर तरह की सहूलियात स्टेडियम में तमाम तर वर्कर्स को दी जा रही हैं, ताकि 31 दिसंबर से पहले पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इन तमाम स्टेडियम को अपग्रेड करे। तो अब देखना हो कि 31 दिसंबर तक पाकिस्तान क्रिकेट मुकम्मल करता है या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा।